अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं हूं आपका दोस्त साद सलमान और मैं हूं सना साद और हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम कहते हैं। आज हम आपको बनाना सिखाएंगे बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही कारआमद घर का बना हुआ खांसी का शरबत। ये जो मौसम आजकल चल रहा है, अक्सर लोगों को खांसी की शिकायत रहती है, तो आज हम आपको एक होममेड कफ सिरप बनाना सिखा रहे हैं। इस सिरप की खास बात ये है कि ये न सिर्फ खांसी के लिए फायदेमंद है, बल्कि वो लोग जिनको सांस चढ़ जाता है या दमे की तकलीफ है, सांस से रिलेटेड कोई भी मसला है, तो वो ये पिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के हुक्म से शिफा हासिल होगी। ये बहुत ही सस्ते दामों तैयार होगा। सेहत के लिए, आपकी जो सेहत है उसके लिए इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और ये होममेड कफ सिरप इंशाअल्लाह ताला आपको खांसी से मुकम्मल और हमेशा के लिए निजात दिला देगा। तो वो लोग जिनको खांसी की शिकायत है वो आज ही ये सिरप बनाएं, पिएं और फिर हमें बताइएगा कि उन्हें इंशाअल्लाह ताला कितना फायदा मिला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी कीजिएगा। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि हमारी डेली वीडियोस आपको मिल सकें। तो चलिए फटाफट अपना ये बहुत ही कारआमद, बहुत ही मुफीद कफ सिरप बनाना स्टार्ट करते हैं। खांसी के इस बहुत ही मुफीद शरबत को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे मामदस्ता और इसमें हम डालेंगे ये 1 चम्मच भरकर लहसुन के जवे और साथ ही हम इसमें डालेंगे इतना टुकड़ा अदरक का, ये देखें, और अच्छी तरह इनको कूट लेंगे। अब नेक्स्ट ये करना है कि ये मैंने चाय जोश लिया है, इसमें 2 गिलास पानी डाल दिए हैं मैंने बॉईल करने के लिए, इसको रख दिया है। और ये जो हमने लहसुन और अदरक को कूटा था, ये देखें, अच्छी तरह से कूट पीस लेना है। ये सारा हम मिक्सचर इसमें डाल देंगे, पेस्ट जो है वो इसमें डाल देंगे और फिर इसका ढक्कन ढाँप देंगे। इसको पकाएंगे हम उस वक्त तक जब तक पानी 1 गिलास ना रह जाए, यानी पानी आधा रह जाए, तब तक हमने इसको पकाना है दरमियानी आंच पर। अच्छा, मैं यहाँ ये बता दूं कि ये चूंकि पीने वाला शरबत है, इसलिए आपने लहसुन और अदरक को धोकर यूज करना है। पानी भी साफ होना चाहिए, पैन भी साफ होना चाहिए, तो इन जरूरी बातों का ख्याल रखिएगा। ये देखिए, पानी उबल उबल कर ये आधा पैन रह गया है, ये देखें। अब इसमें हम डाल देंगे 1 प्याली चीनी। ये 1 प्याली चीनी है, जो बड़ी प्याली होती है, ये इसमें डाल देंगे और दोबारा इसको पकाएंगे अच्छी तरह से। ये देखें, ये शरबत जो खांसी का सिरप हमारा तैयार है, एक तरह से कवाम ये बन गया है। जो चीनी हमने डाली थी, अब चूल्हा बंद कर देंगे और इसको छानकर बोतल में निकाल देंगे। अब ले लेंगे कोई इस तरह की प्लास्टिक की बोतल या कोई और बोतल आपके पास हो तो वो ले लें और इसमें ये अर्क भर के हम रख लेंगे। पूरी बोतल को हम फुल भर लेंगे, अगर बड़े साइज की हो तो बड़े साइज की भर लें। ले जी, माशाल्लाह से हमारा बहुत ही मुफीद और कारआमद खांसी का शरबत तैयार है। ये जब शरबत आप तैयार कर लें तो आपने इसका 1 बड़ा चम्मच सुबह और 1 बड़ा चम्मच शाम को पीना है। ये पीने से इंशाअल्लाह ताला खांसी में फौरी फाका होगा। इसके अलावा ये जो शरबत तैयार हुआ है, ये बहुत से दूसरे अमराज में भी निहायत मुफीद है, जैसे कि दमा, कोलेस्ट्रॉल, यूरिक एसिड, मोटापा। इसके अलावा ये आपके जिस्म में कुव्वत को बढ़ाएगा, हर तरह की कमजोरी को दूर करेगा। और अगर आपके जिस्म पर फालतू चर्बी चढ़ती जा रही है तो ये पीने से वो भी कम होना शुरू हो जाएगी। ये आजमाई हुई चीज है। जिन लोगों ने इस शरबत को पिया है तो उनमें ये नोटिस किया गया है कि उनका वजन भी कम होता है। तो आप इस शरबत को जरूर बनाएं और पिएं, इंशाअल्लाह ताला आपको बेहद फायदा मिलेगा। तो अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और अपने तमाम फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।